हेलो गाइस, वेलकम यू ऑल टू सिद्धाश्चर्याज लर्निंग स्कूल। आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे लैच के बारे में। बेसिकली लैच क्या होता है, हाउ वी क्रिएट मेमोरी बाय यूजिंग लैच और सीक्वेंशियल सर्किट बाय यूजिंग लैच, फ्लिप फ्लॉप, काउंटर, रजिस्टर एंड मेनी मोर। सो लैच क्या है, जैसा कि डेली लाइफ में आप देखते हो कि लैच मीन्स लॉक और द लॉकिंग एजेंट कि लॉकिंग फेज बनाता है। उसी तरह से लैच मेमोरी एलिमेंट बनाने के लिए यूज होता है। फॉर डिजिटल डिजाइन एंड मेमोरी स्टोरेज एंड कंपोनेंट लैच यूज किया जाता है। लैच बाय यूजिंग कॉम्बिनेशनल प्लस मेमोरी एलिमेंट। इफ़ यू टॉक अबाउट कॉम्बिनेशनल एंड मेमोरी एलिमेंट, लैच एक कॉम्बिनेशन की तरह होता है जहाँ पे कॉम्बिनेशनल सर्किट प्लस मेमोरी एलिमेंट का एक कॉम्बिनेशन होता है। लैच के केस में प्रीवियस आउटपुट भी इनपुट होगा और एक रिजल्ट देगा। मीन्स कि लैच के अंदर इनपुट तो रिक्वायर्ड है और प्लस प्रीवियस आउटपुट भी रिक्वायर्ड है फॉर द पर्पस ऑफ रिजल्टेंट आउटपुट। मीन्स कि रिजल्टेंट आउटपुट तब मिलेगा जब हम प्रीवियस आउटपुट को मैनिपुलेट करेंगे, प्रीवियस आउटपुट पे हम वर्क करेंगे तो हमें लैच की क्या मिलेगी, दिस पॉइंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, रिजल्टेंट आउटपुट मिलेगी। सो लैच बनाने के लिए एक लॉकिंग फेज क्रिएट करना बहुत ज़रूरी है। लैच एसआर यानी कि सेट रिसेट लैच बाय यूजिंग नैंड गेट एंड एसआर लैच बाय यूजिंग नॉर गेट, क्योंकि नैंड और नॉर एक यूनिवर्सल लॉजिक गेट है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल अंडरस्टैंड करते हैं कि नैंड के बिहाइंड कॉन्सेप्ट क्या है और नॉर के बिहाइंड कॉन्सेप्ट क्या है बाय यूजिंग ट्रूथ टेबल। सो नैंड के बिहाइंड एक कॉन्सेप्ट ये समझ में आ रहा है एज अ लॉजिक गेट कि नैंड इन नैंड लॉजिक गेट इफ एनी वन जीरो देन द आउटपुट इज वन, एंड दिस लाइन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन वी रियलाइज द सर्किट। जब हम सर्किट के बारे में पढ़ेंगे, लैच के बारे में पढ़ेंगे, तो ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है कि कैसे जो है Qn की वैल्यू आ रही है और Qn कॉम्प्लीमेंट की वैल्यू आ रही है, कि कैसे हम वहाँ पे रिजल्टेंट आउटपुट लेके आ सकते हैं। तो लैच फॉर एस आर नैंड, लेट्स चेक इसका ट्रूथ टेबल कैसा होगा। तो बाय यूजिंग नैंड गेट, तो ट्रूथ टेबल एक बारी देखते हैं कि नैंड लैच में कैसा आएगा। तो ट्रूथ टेबल के लिए एस और आर एंड नेक्स्ट स्टेट की वैल्यू क्या आएगी यहाँ पे, तो 0 0 0 1 1 0 1 1। जैसा कि यहाँ देख सकते हैं कि अगर एनी वन का केस है तो बहुत इजीली आइडेंटिफाई हो जाएगा। तो यहाँ पे 0 0 वाला जो ये केस है, ये दोनों केस को पहले आइडेंटिफाई करते हैं, देन वी विल सी सम अदर केस ऑल्सो। सो लेट्स चेक बाई पुटिंग S0 एंड R एज 1, S0 एंड R एज 1। ऑन टॉप ऑफ हेड 0 इज स्टैंडिंग। अगर S की वैल्यू ऑन द टॉप ऑफ हेड ऑफ S 0 इज स्टैंडिंग एज इनपुट, तो अगर S की इनपुट 0 है तो इट मीन्स कि एनी वन 0 एट S, एनी वन 0 के सामने कोई भी दूसरी वैल्यू आ रही है S के इनपुट लाइंस पे, इट मीन्स कि एनी वन 0, अगर एक भी 0 है तो यहाँ पे Qn की वैल्यू क्या आएगी डियर स्टूडेंट्स, Q1 की वैल्यू आएगी 1, एनी वन 0 द वैल्यू इज 1। अब यही 1 जो है यहाँ पे आर में तो 1 था ही और इस इनपुट लाइन पे भी 1 जो है आ जाएगी। सो 1 1 विल बी 0। सो दिस इज अंडरस्टैंडिंग दैट Qn अगर 1 आता है तो Qn कॉम्प्लीमेंट 0 आएगा। तो यहाँ पर S0 R1 इस केस में Qn प्लस 1 की बात करें तो Qn ही है, ये बेसिकली Qn ही है। तो Qn क्या आया है, 1 आया है बाय यूजिंग नैंड गेट लैच। अब यहाँ पे चेंज करवाते हैं, कुछ 2-3 चीज़ों को चेंज यहाँ पे करवाते हैं। चेंज करवाने पे क्या हो जाएगा, चेंज करवाने पे बेसिकली ये हो जाएगा कि S विल बी 1 एंड R विल बी 0। दिस टाइम द सिचुएशन चेंज्ड। इफ R इज 0 देन एनी वन 0, अगेन द सिचुएशन Qn complement 1 and this Q1 complement is going to S, again 1, so both are 1, here Qn becomes 0. So this is the golden rule, if any one Qn is 0 then Qn complement is 1। तो ऐसा होगा।
तो 1 और 0 के केस में क्या आ जाएगा, यहाँ पे 0 आ जाएगा। लेट्स चेक फॉर 1 1। दिस इज ट्रिकी सिचुएशन, तो इस सिचुएशन को यहाँ पे चेक करेंगे कि ट्रिकी सिचुएशन में क्या होगा। तो लेट्स चेक कि एस और आर की क्या वैल्यू बनेगी यहाँ पे। लेट्स चेक हियर if we are putting the value of s is 1 and r is 1. So by using De Morgan's law of Boolean algebra, 1 into qn complement, if we see 1 into qn complement, because here at s we are having qn complement, तो 1 into qn complement की whole complement. By using De Morgan's law, 1 plus 1 complement plus qn complement, and this is 0 plus qn. So at q1 phase only qn is coming. In same manner at qn complement phase only qn complement is coming. So the resume phase kind of phase is created. So this phase is called as hold phase. यहाँ पे वैल्यू क्या हो जाएगी, होल्ड हो जाएगी. Now checks the last situation over here, that is 0 0 case. Let's see what is the 0 0 case, last situation of 0 0 case. So here if the value of s, here value of s is 0 and r is 0. So here any one 0, then the value is 1. Again s is also 0, any one 0, this value is 1. But as per the thumb rule, qn's complement is qn complement. So this is not defined or determined condition. So here हम ऐसा लिखेंगे, ये determined नहीं होगा, this is invalid state. So this is the particular truth table for SR NAND latch. Thank you guys. In next lecture we will discuss about SR NOR latch. If you like my video, अगर आपको अच्छा लगा हो, please subscribe my channel.